બાગેશ્વર ધામના આખાએ ભારતમાં ચર્ચા છે એવા ધીરેન્દ્ર શાસ્ત્રી દસ દિવસ ગુજરાતના પ્રવાસે છે આજે સુરતમાં બાગેશ્વર સરકારે યોજેલા દરબારમાં હજારો લોકોની ભીડ ઉમટી પડી હતી બાબાએ યોજેલા દરબારમાં પત્રકારો કે તેમની પર શંકા કરનારાઓને અનેક પડકાર પણ ફેંક્યા છે તે પોતે કોઈ વ્યક્તિ કે પાર્ટી સંસ્થા માટે નહીં હનુમાનજીના શ્રદ્ધાવાળા લોકો માટે કામ કરી રહ્યા હોવાનું પણ તેણે જણાવ્યું હતું सांसद धारास्य सहित अनेक पहुंच गया था पत्रकारों ने तमने शु कहू कौन ये करेगा दो बुद्धिमान पत्रकार खड़े हो जाए अब वो जिनको भी लेकर आएंगे हमारा पर्चा उन्हीं का निकलेगा सुन लीजिए जितने भी बुद्धिमान पत्रकार हो उनमें से दो कोई भी उठ जाइए उठिएगा गंभीरता से और अपनी अपनी आईडी लेकर के उठिएगा दो पत्रकार ओनली और सामने आ जाइएगा रेलिंग के अंदर और आप में से जिनको हम बुला रहे हैं वो हमारे हो सकते ऐसा है तो नहीं लेकिन तुम्हारे लिए हो सकते हैं तुम जिनको भी पूरे पंडाल में सूरत के दरबार से लेकर आओगे हम पहले से बिफोर टाइम पर्चा लिख कर रखेंगे और तुम जिनको लेकर दरबार हम बालाजी के चरणों में शुरू करें अच्छा जाना है आशीर्वाद ले लो निकल जाओ हाँ, निकल जा। लो भैया हमें पानी पिला दो यार आगे को लोगो हम तुम्हारे रिश्तेदार हैं पिलाओ पानी हाँ बोले बागेश्वर धाम सरकार की हमारे बीच गुजरात सरकार कि प्रदेश अध्यक्ष और क्षेत्रीय सांसद जी हैं मान्य सांसद जी श्री सी आर पाटिल जी से आग्रह है कि गुरुदेव भगवान से आशीर्वाद प्राप्त करें और इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए हमारे बीच गुजरात सरकार से ही वन मंत्री मान्य श्री मुकेश भाई पटेल जी हैं उनसे भी आग्रह है वो भी गुरुदेव भगवान से आशीर्वाद प्राप्त करें क्षेत्रीय महामंत्री जी मान्य श्री किशोर भाई बिंदल जी हैं उनसे भी आग्रह है और हमारे बीच निरंजन जी पहुंच गए हैं निरंजन जी शहर अध्यक्ष हैं और हमारे बीच किशोर भाई पाटिल जी हैं किशोर भाई बिंदल जी आप भी गुरुदेव भगवान का आशीर्वाद प्राप्त करें और आई चलते हैं अब तथा दरबार की ओर आप सभी लोग विराजमान हो जाए अपने स्थान पर अब पावन मंच जो भी है खाली कर दे चलते और चलते हैं बोले बागेश्वर धाम सरकार की परम पूज्य गुरुदेव भगवान सन्यासी बाबा की जय जय श्री राम जय श्रिया राम जय श्रिया राम સમાજ માટે સત્ય માટે સત્યપૂર્ણ સમાચાર પ્રસારણ આપના મોબાઈલ પર તરત જ લાઈક કરો શેર કરો અને સબસ્ક્રાઈબ પણ કરો અને હા ઘંટડી વગાડવાનું વગાડવાનો આભાર